हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स शॉप में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों अच्छे ही रहोगे। दोस्तों 3055 का मेरे पास एम्पलीफायर है रिपेयर होने के लिए। इसमें कि दोस्तों 6-7 ट्रांजिस्टर भी लगे हैं, जो कि 3055 वाले या 3773 मतलब इस तरह के भी होते हैं। बहुत सारे नंबर आते हैं, लेकिन 3055 के नाम से जाना जाता है ये। तो दोस्तों ये जो एम्पलीफायर आया है, कस्टमर ने ये कहा कि भैया मैंने बिल्कुल ओके रखा था, ये 1-1.5 महीना हो गया बिल्कुल पैक करके बढ़िया तरीके से। लेकिन दोस्तों उसने क्या कहा, मैंने वो ये बोला टेस्ट रखने के बाद इसमें क्या हुआ भैया, जैसे मैंने ऑन करके देखा उसके बाद इसमें कोई भी साउंड नहीं आया। तो दोस्तों समस्या काफ़ी कस्टमरों के साथ ही बन जाती है, और जो मैकेनिक होते हैं उनके साथ वैसे बन जाती है, लेकिन वो कर लेते हैं सॉल्व, लेकिन जो कस्टमर वो नहीं कर पाता। तो दोस्तों यही इसमें समस्या है। देखिए मैं आपको पावर लगा के दिखा देता हूँ। वैसे तो सेट चल रहा है, लेकिन इसमें कोई भी साउंड नहीं है। ये देखिए, इसकी देखिए सभी लाइट भी आ रही हैं, सभी कुछ यहाँ पे क्लियर लग रहा है, मतलब फ्रंट पैनल से देखने में। तो दोस्तों इसमें कोई भी साउंड नहीं है। ये 2 चैनल का एम्पलीफायर, स्टीरियो एम्पलीफायर है। तो इसके आउटपुट में दोस्तों अभी हम स्पीकर को यानी कि कॉलम को कनेक्ट करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। दोस्तों मैं यहाँ पे कॉलम को कनेक्ट कर रहा हूँ माइनस प्लस में। ये देखिए, ठीक है, पहले मैंने ए चैनल पे लगाई, फिर बी चैनल पे लगा के दिखाऊंगा। देखिए बढ़िया तरीके से मैंने तारों को लगा दिया है। ठीक है जी, अब मैंने यहाँ पे तारों को लगा दिया है। अब हमें क्या करना होगा, या तो इसमें कोई सिग्नल देंगे सॉन्ग चलाने के लिए। फ़िलहाल ये ऑक्स मोड पे है, देख सकते हो ऑक्स पे लिखा है। ये देखिए पास से देखिए, क्योंकि दूर से फ्लैक्चुएशन करेगा। तो मैंने ऑक्स पे लगा रखा है। मैं इसमें लीड लगाता हूँ, जो ऑक्स की होती है मैंने कोने कोने पे लगा दी, जिससे कि दोनों साइड में कोई सी तो चलेगी, क्योंकि दोनों दोस्तों इसमें सिस्टम ऐसी है। देखिए दोनों एक साइड ऐसे दे रखा है, 3 एक तरफ 3 एक तरफ, तो मैंने कोने कोने पे लगा दिए। ये देखिए मैंने पूरी वॉल्यूम को बढ़ा दी है, कोई भी इसमें साउंड नहीं। देखिए मैंने अब बीच वाला भी प्रेस कर दिया है। देखिए अब साइड वाला प्रेस कर दिया, और कार्ड, अब देखिए कार्ड की ऑक्स पे से भी कोई साउंड नहीं आ रहा, और जो हमारा सेलेक्टर था मैंने बीच वाला वो भी दबा के देख लिया, उससे भी कोई साउंड नहीं आ रहा। चलो कोई बात नहीं, एक बार मैं सॉन्ग प्ले करके देखता हूँ। ये मैंने सॉन्ग प्ले कर लिया, ठीक है जी। अब मैं आवाज़ फुल करता हूँ। ये देखिए आवाज़ ही फुल कर ली, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए मैं आवाज़ को बढ़ा रहा हूँ, देखिए घटा बढ़ा सब ली। ये देखिए मेन वॉल्यूम से कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो दोस्तों जल्दी से अब इसको कैमरे को सेट करके हम जल्दी से इसके पेज खोलते हैं, जल्दी से आपको दिखाते हैं क्या समस्या आई है इसमें ऐसी, जिस वजह से ऐसी समस्या कर रहा है ये। ऐसा क्या हुआ होगा कि कस्टमर ने बिल्कुल सही रखा था और ये बिल्कुल बंद हो गया साउंड से। वैसे तो चल रहा है। तो दोस्तों इसके सभी पेज खोल लेते हैं। मुझे नहीं पता इसके अंदर अभी क्या फॉल्ट है क्या नहीं, हम इसे खोल कर देख रहे हैं, पर लेकिन स्टेप बाय स्टेप देखेंगे इसको चेक करके। तो देखिए सबसे पहले हमने एम्पलीफायर खोल लिया, मैं कैमरे को पास लाता हूँ। तो सबसे पहले हमें क्या चेक करना होगा, ध्यान देना, जहाँ से इनपुट है आउटपुट तक। तो सबसे पहले हमें इनपुट तक चेक करना होगा। देखिए मैं पहले दूसरे चैनल पे भी लगा के दिखाता हूँ। ये देखिए मैं दूसरे चैनल पे भी लगा के दिखाता हूँ। ये मैंने लगा दिया दूसरे चैनल पे, मैं सही से लगाता हूँ इन दोनों तारों को, निगेटिव पे निगेटिव, पॉजिटिव पॉजिटिव। वो तो एक स्पीकर तो आप कैसे भी लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए हमने तार लगा दिए, ठीक है जी। अब यहाँ से पहले इनपुट पे से ही देखेंगे कोई तार तो नहीं टूट रहा। तो यहाँ से देखिए तीनों तार लग के आ रहे हैं। ये जो 3 तार आ रहे हैं देखिए लग के आ रही हैं। ग्राउंड पे ग्राउंड जा रहा है, और इसके जो लेफ़्ट राइट है देखिए सेलेक्टर पे आ रहे हैं। यहाँ पर सेलेक्टर पे जैसे अंदर को प्रेस करेंगे दोनों ही आपस में टच हो जाएंगे, यानी कि चलने लगेगा लाइन। तो लेकिन वो भी हमने करके देख लिया। और यहाँ पे वॉल्यूम पे आ रहे हैं। तो दोस्तों देखिए जैसे मैं वॉल्यूम पे हाथ लगा रहा हूँ, देखिए नॉइस आ रही है, इसका मतलब वॉल्यूम तक हमारी नॉइस है, यानी कि गेन है चालू। लेकिन वॉल्यूम से ऊपर की तरफ जो है वो सिस्टम चालू नहीं है। देखिए ये देखिए यहाँ पे जैसे ही मैं टच कर रहा हूँ यहाँ पे गेन आ रही है। तो मैं क्या करूँगा, इनपुट और आउटपुट को एक बार शॉर्ट करके देखूँगा, इनपुट और आउटपुट को। तो उससे हमें अनुभव हो जाएगा कि प्रॉब्लम कहाँ है। क्योंकि जहाँ से इनपुट देखिए दोस्तों ऑक्स वाली पिन से आरसी सॉकेट से आई। ये देखिए मैं इसको पिन को टच कर रहा हूँ, देखिए ये देखिए जैसे मैं आरसी सॉकेट पे से जो लाइन आ रही है वॉल्यूम पे, पिन नंबर 1 और 2 को जैसे टच कर रहा हूँ देखिए, तो यानी कि हमारा सॉन्ग प्ले हो रहा है उसमें। तो दोस्तों क्या है, यानी कि मेन वॉल्यूम तक, तो इससे हमारा पता लगता है कि हमारी जो है गेन जो है, यानी कि हमारे सिग्नल जो वो आ रहे हैं, लेकिन मेन वॉल्यूम से आउटपुट नहीं हो रहे हैं। तो 1 और 2 क्या होती है, पिन नंबर 1 वॉल्यूम की दोस्तों दोनों आगे हो और पीछे हो, तो दोस्तों वो हमारी इनपुट होती है।
दूसरे नंबर की वॉल्यूम की क्या होती है, आउटपुट, जो कि हमारी मेन बोर्ड प्लेट पे जाता है। तीसरे नंबर का क्या होता है, ग्राउंड, जो कि वॉल्यूम को अपनी तरफ से देखेंगे, जिधर की तरफ नॉब है इसकी। अगर बैक पैनल पे से देखेंगे तो दोस्तों पहला नंबर की पिन ग्राउंड बैठेगी, दूसरे नंबर की पिन आउटपुट बैठेगी, तीसरे नंबर की पिन इनपुट बैठेगी। तो दोस्तों हम नॉब की तरफ से देख रहे हैं। तो इसमें जो वॉल्यूम लगा है 100 के का लगा है। अब इसमें हम दोस्तों टोन लगाएंगे 47 के का, जो कि आवाज़ भी क्लियर आएगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। 47 के का, ठीक है। ये मैंने क्या किया, पिन नंबर 3 नॉब की तरफ से देखने में पिन नंबर तीनों को दोनों के ग्राउंड एक जगह मिला दिए। मिलाने के बाद इस टोन को हम कस लेते हैं यहाँ पे, फिर आपको दिखाते हैं। भाई हमारे टोन तक जो गेन थी यानी कि सिग्नल था वो आ रहा था। वो कैसे पता लगा, हमने पेचकस से टच करके देखा इनपुट और आउटपुट को, तो हमारा सिग्नल यानी कि जाने लगे और हमारा एम्पलीफायर रेडी होने लगा। तो इससे क्या मतलब होता है कि हमारा वॉल्यूम जो है वो ख़राब हो चुका है। क्योंकि दोस्तों हमने जैसे ही वॉल्यूम की पिन नंबर बीच वाली पे यानी कि पिन नंबर 2 पे जैसे ही उंगली लगाई तो कॉलम में से आवाज़ आई पी पी पी, यानी कि इसका मतलब सिग्नल हमारे यहाँ तक रेडी हैं, तो यानी कि हमारा ओके है। तो दोस्तों सेलेक्टर भी ख़राब है साथ में दोस्तों वो भी वॉल्यूम भी। तो सेलेक्टर को तो हम डायरेक्ट भी कर दें, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ऑक्स पे तो दोस्तों सीधी सी बात है, ऑक्स पे तो लीड से ही चलेगा। और विदाउट बिना ऑक्स के दोस्तों आपने यूएसबी या एफएम चला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों सेलेक्टर को चाहे आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, चाहे चेंज कर लो, अपनी इच्छा है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे टोन को चेंज करके इस पर सोल्डिंग कर देनी है सभी पिनों पे, ठीक है जी। अब टोन के अंदर यानी कि वॉल्यूम जो है हमारा बहुत सारे तार लगे हैं इसमें। अभी आपको सिंपल बताऊंगा मैं क्या है। भाई बैलेंस के 3 तार होते हैं, उसका भी ग्राउंड। मेन बोर्ड में 3 तार रहते हैं, उसका भी ग्राउंड। ऑक्स वाली पिन आई, उसका भी ग्राउंड। और साथ में जो बॉडी पे से आया उसका भी ग्राउंड। तो सबके ग्राउंड तो दोस्तों पिन नंबर 3 पे लगे हुए हैं अगर फ्रंट साइड से देख रहे हैं। तो ये तो काफ़ी सारे जो जंगल सा गुथरा है इसमें। तो पहले सभी ग्राउंड हटा लेते हैं, सभी यानी सभी तार हटा लेते हैं। भाई सिंपल से हैं इसके कनेक्शन, आप इतने सारे तार देख के घबराइए मत, समझिए कैसे कैसे है। तो सबसे पहले जो पिन, ये इसकी बीच वाली पिनें होती हैं, ये आउटपुट होती हैं यानी कि जो प्लेट पे जाती हैं बोर्ड पे। तो प्लेट पे जो हमारे 2 तार आ रहे हैं वाइट और बैंगनी जो हैं दोस्तों यहाँ पे ये वाले, ठीक है। तो इनको हम दोस्तों तारों को लगा देंगे बीच वाली पे। साथ में जो आपका बैलेंस का वॉल्यूम होता है उसकी साइड के, बीच वाली को छोड़ के साइड की, वो भी इसी पे लगा रखे साथ में। तो सफ़ेद 2 देख रहे हैं और बैंगनी कलर के 2 देख रहे हैं, तो ये बीच वाली पे लग गए, ठीक है जी। जहाँ से आउटपुट हो रही है यानी कि वॉल्यूम की, देख लीजिए बीच वाली पे लग रहे हैं, ठीक है। अब हमारा जो वॉल्यूम की इनपुट पे यानी कि 1 1 पे वो लगेगी, जो हम सिग्नल दे रहे हैं वो कौन कौन सी चीज़ से दे रहे हैं। एक तो हमारा कार्ड हो गया, उसकी एल और आर यानी कि लेफ़्ट और राइट जो उसकी ऑडियो निकलती है, और दोस्तों जो आपकी ऑक्स है। और ग्राउंड तो दोस्तों वही है, पिन नंबर 3 है। तो पिन नंबर 3 पे पहला ग्राउंड, ये दूसरा ग्राउंड हो गया ऑक्स का, ठीक है जी। पहले तो मेन जो हमारा कार्ड था उसका ग्राउंड, फिर ये ऑक्स का ग्राउंड, फिर यानी कि जो आपका मेन कार्ड ये जो है आपका मेन मदरबोर्ड उसका ग्राउंड, और साथ में 1 2 चीज़ का और ग्राउंड इसी में ही लगा रखा है, जैसे बल्ब का हुआ। तो ग्राउंड सारे गुथ रखे हैं एक उसमें ही, ठीक है जी। ग्राउंड वो होता है जी लिखा होता है जिस पे, जैसे कार्ड होता है। अब यहाँ पे पिन नंबर 1 1 पे दोस्तों इनपुट यानी कि एल और आर, ठीक है जी। पहला स्टेप आगे है, दूसरा स्टेप पीछे है इसमें, मतलब ये पोल की तरह है। तो देख लीजिए दोस्तों, हमें 2 सोर्स दे रहे हैं, हम इसमें 2 चीज़ से इनपुट दे रहे हैं, एक तो कार्ड से और एक ऑक्स से। तो दोस्तों 2 तार हमारी पिन नंबर 1 1 पे आ गई, ठीक है जी। इस तरह से है इसके कनेक्शन, बहुत सिंपल है, वॉल्यूम में ज़्यादा कुछ नहीं है। पहला इनपुट, दूसरा आउटपुट, तीसरा ग्राउंड, याद रखो हमेशा, ठीक है। ये हो गया कनेक्शन, अगर किसी वजह से सारे कनेक्शन भूल जाते हो। और दोस्तों ये जो हमारा सिलेक्टर से डायरेक्ट कर दें, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको दिक्कत लग रही है तो भैया आप चेंज कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, वरना दोस्तों इसे भी डायरेक्ट कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पीछे से आगे की तरफ तार लगा दो, इनपुट आउटपुट बराबर कर दी, ठीक है जी। हमारे हो गया सिलेक्टर डायरेक्ट, और वॉल्यूम डाल दिया हमने नया। क्योंकि दोस्तों जब क्या होता है काफ़ी दिन से एम्पलीफायर रखा रह जाता है तो उसका वॉल्यूम मॉइस्चर वगैरह से वो कार्बन लग के ख़राब हो जाता है। तो दोस्तों हमने फ़िलहाल यहाँ पे टोन को चेंज कर दिया और सिलेक्टर को कर दिया डायरेक्ट, जो कि हमारा अभी कोई ज़्यादा लेन देन सिलेक्टर से है नहीं। तो सेट को करते हैं ऑन, और देखिए मैं अभी इसका वॉल्यूम बढ़ा के देखता हूँ। ये देखिए हल्की सी हमिंग आ रही है, ये देखिए हमिंग आने लगी।
जो मतलब हाथ लगाने पे नॉइस आनी चाहिए वो आने लगी। तो अभी सॉन्ग प्ले करके देखेंगे। देखिए हमने लीड को लगाया फ़ोन में, ऑन कर दिया, ये देखिए दोस्तों, ये देखिए बजने लगा दोस्तों, एम्पलीफायर बजने लगा। बेस ट्रबल अभी काम नहीं कर रहे, वो क्यों? क्योंकि ये भी टोन दोस्तों ख़राब हो चुके हैं। ये देखिए मेन वॉल्यूम काम करने लगा है, वॉइस आने लगी है हमारे इस चैनल में। दूसरे चैनल में भी वॉइस आ जाएगी, अभी दिखाते हैं आपको। माइनस लगा रहने देते हैं, प्लस को चेंज करते हैं। ये देखिए दोस्तों, प्लस को चेंज किया, दोनों चैनल पे हमारी वॉइस आने लगी। इसका मतलब हमारे जो वॉल्यूम थे ये ख़राब थे दोस्तों। हमने देखिए वॉल्यूम बदल दिया, देखिए आवाज़ बढ़ाने के टाइम पे लोड भी सही ले रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और हमारा जो सेट है बिल्कुल ओके हो गया, देखिए, ये देखिए, ठीक है जी, हमारा सेट चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है जी। तो दोस्तों आपको कुछ ही प्रॉब्लम तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। वीडियो अच्छी लगी तो आपको दिल से लाइक करना है, आपको कोई प्रॉब्लम हो हमें ज़रूर बताना। तो आज के लिए इतने दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, आप सभी अच्छे रहें। जय हिंद, जय श्री राम भाइयों, आपका दिन सुख रहे।